आज मैं जो अपडेट कर रहा हूँ वो अगस्त की अपडेट है, फार्मिंग की अपडेट कर रहा हूँ कि क्या रिज़ल्ट था, कितने बच्चे थे और क्या एहतियात है इस मौसम के हवाले से और ब्रीडिंग के हवाले से, डाइट के हवाले से हम बात करते हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इस वक्त का रिज़ल्ट क्या है बजरीस का, लवबर्ड्स का। हम चेक करते हैं लोडिनो वगैरह। तो सबसे पहले चेक करते हैं, ये कुलिया मैंने पहले खोल दी थी कुछ टाइम। इसका रिज़ल्ट है वाह, तो 5-6 बच्चे इसके अंदर आए हैं। फर्स्ट टाइम इसकी ब्रीडिंग है, फर्स्ट टाइम में 6 बच्चे आए हैं इसके अंदर। इसको मैंने बैलेंस करना है अब। कुछ बच्चे छोटे हैं और 2 अंडे इसमें बकाया हैं। 8 अंडे दिए हैं फर्स्ट रेडम में इसने और 2 बच्चे नहीं निकले, बकाया 6 बच्चे निकल गए। तो ये पेयर, ये वो मादी है जो इसकी नर की मादी मर गई थी, इसके साथ मैंने मादी चेंज करी। इस मादी की फर्स्ट ब्रीडिंग है, लेकिन नर की जो है वो इसकी एज जो है वो इसमें 5वीं नंबर की ब्रीडिंग आई है इस नर की, और मादी की जो है वो फर्स्ट ब्रीडिंग थी। नर जो था वो मैच्योर था, तो इससे भी जो है वो फ़र्क पड़ता है कि ब्रीडिंग जो है वो सक्सेसफुल होती है, अंडे ख़राब नहीं होते। उसके अलावा मैंने ऊपर एक जोड़ा छोड़ा है, इसके थोड़े पुराना जोड़ा है, लास्ट ईयर का जोड़ा है, लेकिन इसने अभी ब्रीडिंग कर दी है। 4 अंडे दिए हैं, मैंने कुछ देर पहले देखा है, मैं बार बार हिलाना नहीं चाह रहा। तो और जो है इस मादी ने 5 अंडे दिए हैं। ये जोड़ा इसके अच्छा पहले बच्चे निकल गए। इसकी मैंने ब्रीडिंग बंद नहीं करी थी, फर्स्ट टाइम में इसके बच्चे 4 निकले थे। मैंने एक बच्चा अलग कर लिया था, वो मैंने इसको सेल आउट कर दिया था। 4 बच्चे हैं इसके, और एक ये बच्चा, ये बड़ा खूबसूरत बच्चा है इसका, पट्ठा है, ये मादी है। काफ़ी टाइम हो गया इसमें अलग नहीं किया। उसके अलावा ये जोड़ा मैंने इसकी ब्रीडिंग अभी खोली है। ये जोड़ा नज़र नहीं आ रहा, कुलिया के अंदर होगा। जगह बहुत गंदी हो रही है। इस मादी ने भी 4 अंडे दिए हैं। इसका नर नज़र नहीं आ रहा, अब नर भी है, एक नर। ओके, देखते हैं कि निकल गया होगा, उसको मैं हम पकड़ के डालते हैं। ये जोड़ा मैंने अभी खोला है इसकी ब्रीडिंग, इसमें भी अंडे देख रहे हैं। यस, अभी इसमें 2 अंडे दिए हैं। ये जोड़ा बिल्कुल नया जोड़ा है। नर जो है इसका नया है और मादी भी इसकी नहीं है, बल्कि ये जोड़ा पूरा 21 साल का छोड़ा हुआ है, नया ब्रीडिंग, फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग है। और इसका रिजल्ट देखते हैं। 4 अंडे दिए इसने, अभी दिए हैं, शुरू किए हैं इसने अंडे देना। ये जोड़े पुराने हैं, ये जोड़े पुराने सालों के हैं। इसका रिज़ल्ट क्या है, इसमें मादी ने 5 अंडे दिए हैं। और देखते हैं ऊपर ये एक जोड़ा है, इसका ये एक बच्चा निकला है अभी। इस दफ़ा के 2 बच्चे निकले हैं, इसकी मैंने ब्रीडिंग बंद नहीं करी थी। इस जोड़े के 2 बच्चे निकले हैं इस दफ़ा, लेकिन बहुत खूबसूरत बच्चे होते हैं। और मादी ने अंडे देना दोबारा शुरू कर दिए हैं, 3 अंडे हो गए और एक बच्चा ये अंदर, एक ग्रीन वाला बच्चा है। अच्छे बच्चे बड़े खूबसूरत होते हैं। एक बच्चा ये है इसका, वो भी पाइड है, ये भी पाइड में होगा, और ये नर है इसका। ठीक है, इस जोड़ों के बच्चों को जो है मैं वो सेल आउट नहीं करता। इस बच्चों को मैं, जोड़ों के जो बच्चे निकलते हैं वो मैं अपने फार्म के अंदर ही इंक्लूड करता हूँ न्यू पेयरिंग के लिए। ये कुछ लड़ियों के बच्चे निकले हुए, इनको अलग करना था, मैं अलग नहीं कर सका। उसके अलावा इनको कुलिया देनी है, मैंने अभी तक कुलिया नहीं दे सका, कुलिया दे दूँगा अब। ये जोड़े हैं, ये फिशर ने जो है वो ब्रीडिंग शुरू कर दी है। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा था, मैंने नेस्टिंग की एक वीडियो बनाई हुई है। कुछ दिन पहले मैंने एक नेस्टिंग के ऊपर, घोंसले के ऊपर लवबर्ड के वो बनाई थी कि कीड़े कैसे बचाएं, कीड़ा लग जाता है फार्मिंग के अंदर, अपने कुलिया के अंदर या ब्रीडिंग बॉक्स के अंदर कीड़ा लग जाए, उससे कैसे बचाना है। उसके अलावा सबसे बेस्ट जो है वो घास मटेरियल कौन सा होगा जिससे हम नेस्टिंग किया जाए। तो ये एक अच्छा मौका है, मैं आपको दिखा दूँ। मैंने नेस्टिंग कुछ टाइम पहले करी थी। इसमें देखता हूँ मैं, कुछ पेयर बाहर है। ये जो आप देख रहे हैं, ये नेस्टिंग मैंने करी थी, अपने हाथ से नहीं करी थी, इसको मैंने खोद दिया था, पूरा भर दिया था। इसके अंदर कोई जगह नहीं थी जाने की। और ये जो नेस्टिंग, मैं आपको थोड़ा रोशनी में लेके जाऊँ, ये बर्ड्स ने जो है वो खुद ही अंदर जाके काट के इसको बनाई है। ये वो नेस्टिंग है, ये वो मटेरियल है। ये गन्ने का जो जूस निकलता है, उसके बाद जो छिलका बचता है बड़ा वाला, साबुत चूरा नहीं, साबुत मोटा, उसको जो है मैंने इसके अंदर ठूस दिया था, सुखा के 2 दिन सुखाया, 3 दिन सुखाया तेज़ धूप में। उसके बाद जो है इसके अंदर सीधे खड़ा कर दिया और ठूस दिया, इसको फुल भर दिया, और उसमें जाने का कोई सुराग नहीं रहा। और एक उंगली से जो है वो रास्ता बना दिया, हल्का सा 1 इंची का, ताकि बर्ड्स को समझ आ जाए कि यहाँ से रास्ता बनाना है। उसने कुरेदने के बाद इसको खुद अपने हिसाब से बना दिया है। और इसके अंदर 2 चीज़ें मैंने इंक्लूड, जो अच्छी चीज़ें जो है वो दोस्तों ने अगर नहीं देखी वो वीडियो देख लें, मैं इसका लिंक जो है इसकी डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूँगा। और उसके बाद मैंने क्या किया था, इसके अंदर जो नीम के पत्ते होते हैं, नीम के पत्ते और नीम की गोलियाँ,
सबसे नीचे डाली नीम के पत्ते, काफ़ी सारे नीम के पत्ते डाले। उसके बाद सेंटर में थोड़ा सा बरूदा भरा, यही गन्ने का रस भरा, गन्ने का रस का छिलका जो होता है निकला हुआ वो भरा, गन्ने का छिलका सूखा हुआ वो भरा। उसके बाद नीम की गोलियां डाली, उसके बाद दोबारा भर दिया। 3 स्टेप में ये किया और टॉप पे दोबारा नीम के पत्ते रख दिए। होता ये है कि नीम के पत्तों से जो है वो आपके बर्ड्स जो हैं वो उसके अंदर कीड़ा जल्दी नहीं लगता है, लेकिन थोड़ा टाइम लग जाता है, उसके बाद लगता है। लेकिन अगर आप काफूर की गोलियाँ कुछ डोज डाल देते हैं इसके अंदर, वो बहुत खतरनाक होती हैं। अगर वो बर्ड्स खा जाएँ तो वो बर्ड्स उससे मर जाते हैं, वो जहर होता है। तो काफूर की गोलियाँ अपने कभी भी किसी भी नेस्टिंग के अंदर नहीं डालनी, ना जावा, ना फिशर, ना बजरी, XYZ किसी के अंदर अपने काफूर की गोलियाँ आपने रखनी नहीं है। क्योंकि ये बच्चे अगर खा गए तो वो मर जाएंगे, अगर बड़े पेयर खा गए तो वो मर जाएगा। नीम की गोलियाँ ऐसा बेस्ट गोलियाँ हैं, ये आप उसको रख सकते हैं, इसके पत्ते आप रख सकते हैं, इससे जो है इंशाल्लाह कीड़ा जल्दी नहीं लगेगा। और अब चलते हैं नए पेयर के ऊपर, जो हम न्यूज़ पेयर छोड़े थे उनकी रिकॉर्डिंग के ऊपर चलते हैं, कुछ देखते हैं। कुछ पेयर मैंने छोड़े हुए, एक पेयर मैंने यहाँ से शुरू करूँ तो यहाँ पर एक पेयर है लोडिनो का, उसके मैंने बच्चे आज अलग किए हैं, दोबारा ब्रीडिंग कर अंडे दे दिए। एक अंडा दिया अभी, ये रहा पेयर, ठीक है। और फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग इस साल की जोड़े ने ये कर दिए, रिजल्ट आ गया है। बड़ा खूबसूरत बच्चा है माशाल्लाह से। बच्चे इसमें 3 निकाले हैं, लेकिन तीनों बच्चे अच्छे हैं। पेयर ये हैं, वाइट पेयर है और खूबसूरत बच्चे हैं। उसके अलावा कुछ और पेयर हैं जो मैंने नहीं छोड़े हैं, उसका भी आपको मैं रिजल्ट दिखा देता हूँ। गंदगी बहुत ज़्यादा हो रही है यार, गंदगी मैंने साफ नहीं करी, ईद की वजह से कुछ बिजी था। एक बच्चा अभी निकला है और एक बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया है और 4 अंडे पड़े हैं। ये बच्चा लग रहा है मुझे कि मर गया है ये, लेकिन बहरहाल मैं इसको देख लेता हूँ, इसमें कोई मूवमेंट नहीं है। हाँ, ये बच्चा एक्सपायर हो गया, इसको निकाल के मैं बाहर फेंक दूँगा। ओके, बकाया जो है बच्चा सही है और बकाया 5 अंडे हैं। एक बच्चा जो है वो एक्सपायर हो गया। गंदगी यार इस वक्त ये सबसे आखिरी वाले खाने हैं तो इसमें गंदगी है, और इस महीने की मैंने आखिरी दिन चल रहे हैं तो मैंने ब्रीडिंग जो है वो ऑन तो कर दी है, लेकिन सफाई नहीं कर सका। सफाई में अभी दोबारा आज या कल में इंशाल्लाह मैं सफाई कर दूँगा। ओके, और कुछ पेयर दिखाते हैं। कुछ ये पेयर मैंने छोड़े में और ये कॉकटेल के पेयर हैं, इनकी ब्रीडिंग मैंने अभी स्टार्ट नहीं करी है, करूँगा, बहुत लेट हो गया हूँ। उसके अलावा यहाँ पर एक मादी मर गई है। कुछ मौसम जो है वो गर्मी का, इसका बारिश का मौसम, इसमें मेरा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। असल में हवा बहुत तेज़ थी, ऊपर से शेड फटा, शेड फटने के बाद बच्चे कुछ एक्सपायर हो गए, कुछ पानी कुलियों में चले गया, कुछ अंडे ख़राब हो गए। तो ये सब एक हिस्सा है, फार्मिंग का हिस्सा है। नुकसान सब कुछ होता है, नुकसान भी और फ़ायदा भी सब कुछ होता है। इस दफ़ा ब्रीडिंग का नुकसान हुआ है, लेकिन बहरहाल, और मैंने सफाई भी इसलिए से नहीं करी कि दोबारा बारिश होगी और दोबारा कोई इशू ना हो जाए। ये मादी के 2 बच्चे निकले हुए थे और दोबारा मादी ने अंडे दे दिए। दोनों बच्चे हैं और हेल्दी हो गए, मैंने अलग नहीं किए। इस मादी ने दोबारा अंडे दे दिए हैं ज़बरदस्त, और तकरीबन सारे लोग अंडे दे दिए। ये मादी है, इसमें अच्छा ये मादी जो है ये फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग करेगी। इसमें भी ये जोड़ा है, इसमें भी 2 बच्चे निकाल दिए, एक बच्चा मर गया, इसमें अभी पुलिस से निकाल के बाहर फेंका है। इसको मैं अलग करता हूँ। गंदगी थोड़ी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, इतनी नहीं होनी चाहिए बहरहाल, लेकिन बहुत ज़्यादा है। आप सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल कीजिएगा। मेरे इस वक्त मेरा जो है लास्ट डे चल रहे हैं, लास्ट डे में जो है इनकी गंदगी जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। मैं कोशिश कर रहा था कि वीडियो में सफाई करके बाद बनाऊँ, लेकिन इस वक्त जो है वो मैं पहले ही बहुत लेट हो गया हूँ। अगर मैं और लेट करता तो 2 दिन और वेस्ट हो जाते, मैं आपको अपडेट नहीं कर सकता था। लव बर्ड्स की मैंने ब्रीडिंग सारी ऑन कर दी है। ये मादी, ये फर्स्ट टाइम ये जोड़ा सेट हुआ, इसने भी 1 अंडा दिया है। और ये पुराने जोड़े हैं, इसने अंडे दे दिए हैं, 4 अंडे दिए हैं। लव बर्ड्स की जो एवरेज आ रही है 4 की आ रही है अभी। 4 अंडे दिए हैं अभी जोड़ों ने। और ये जोड़ा इसके भी अंडे हैं, और ये जोड़ा इसने भी अंडे दे चुका है। और मैं आपको और जोड़े दिखाऊं। अभी ये नए पेयर हैं, इन्होंने ब्रीडिंग ऑन, ये पुराना पेयर है। ये बच्चे मेरे पास काफ़ी पुराना पेयर है, तकरीबन 30 साल हो गए इस पेयर को। और इस मादी ने अंडे जो हैं वो, इस मादी का ये खासियत है कि अंडे बहुत बड़े देती है, और इसके 7 अंडे होते हैं तकरीबन, मिनिमम 7 होते हैं, और ज़्यादा भी कभी बार ये ज़्यादा दे देती है अंडे। अगर सर्दियाँ ज़्यादा होती हैं और इसकी डाइट बहुत अच्छी हो तो ये अंडे थोड़े ज़्यादा दे देती है। और ये लास्ट पीछे बच्चे रखे हैं, ये नया जोड़ा है, इसका देखते हैं क्या है। इसका फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग मैंने देखी है। इस जोड़े ने जो है वो अभी 3 अंडे दिए हैं, देने शुरू किए हैं।
इस नर की मादी मर गई थी, इसमें मैंने सॉरी इसका नर मर गया था, इसकी नर में नया दल है, तो उसके बाद इसकी ब्रीडिंग आई है। ये बच्चे 4 निकले हैं, एक ऊपर है, 4 बच्चे हैं। इस जोड़े के भी रिजल्ट देखते हैं इसी नीचे वाले का। अच्छा, इस मादी ने दोबारा अंडे दे दिए, अच्छी एवरेज है इसकी जोड़े की। फर्स्ट टाइम में इसके 4 अंडे बच्चे निकालें। और ये एक मेरा बहुत पुराना जोड़ा है, तो ये तकरीबन 3 साल से पुराना जोड़ा है मेरे पास। इसकी एवरेज बहुत अच्छी आती है, 7 बच्चे आराम से, ये 7 बच्चे जोड़ा निकालता है। और दोनों, एक ग्रे है और वो मादी जो है वो ग्रीन है और नर ग्रे है। इसकी एवरेज बहुत अच्छी आती है मेरे पास। ये जोड़ा एक मेरे पास काफ़ी पुराना है, ये भी 2.5 साल से पुराना जोड़ा है। इसका मैं देखता हूँ क्या है, इसकी 5 बच्चे की एवरेज आती है इसकी, लेकिन इसके बच्चे जो है वो खूबसूरत होते हैं, कलरफुल होते हैं, वाइट होते हैं। देखा 5 ही अंडे हैं इसके। अच्छा, ये अंडे भी तकरीबन 5 से 6 देती है और ये सारे बच्चे पाल लेती है। इसकी कोई बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह कोई बच्चा इसका एक्सपायर नहीं होता। ये पूरे, इसको मेरे को बैलेंस करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती इस पेयर की। इसके बच्चे जो हैं वो एक दिन की गैप से निकलते हैं, तो ज़्यादा इसकी प्रॉब्लम्स नहीं होती मेरे पास। इस जोड़े की मैं ज़्यादा वो नहीं करता, बैलेंसिंग नहीं करता। अक्सर ये जो है इसके बच्चे सारे के एज के होते हैं, एज इसकी बराबर होती है, तो मैं इन लोगों को बैलेंस नहीं करता। और चलते हैं लवर्स की तरफ, थोड़े से मैं आपको लवर्स दिखाऊँ। मैं आज को पूरा नहीं दिखा रख लीजिए। ये एक पेयर है, इसके 2 बच्चे मैंने अभी तक अलग भी नहीं किए। मादी ने दोबारा अंडे दे दिए और 3 अंडे मादी ने दोबारा दे दिए। और दिखाता हूँ, फिशर ने भी अंडे देने शुरू कर दिए। लवर्स ने मेरे पास अंडे देना शुरू कर दिए। अच्छा साइन है कि ये लवर्स थोड़ा देर से सेट होता है। ये लवर्स का अच्छा, अभी तकरीबन सब ने जो है ये बारिशों के अंदर और बारिशों के बाद जो है वो सब अंडे देने शुरू किए हैं। कुछ लवर्स मेरे लोडिनो हैं, लोडिनो ने अभी तक अंडे एक पेयर ने लोडिनो ने मेरे अंडे दिए हैं। बकाया लोडिनो के पेयर ऑन है सारे। और ये लोडिनो का पेयर है, ऊपर जो पेयर है लोडिनो का, ये लवर्स साइड में है। इसके साथ एक पेयर छोड़ा हुआ है मैंने क्रॉस ब्रीडिंग के लिए। और दूसरी गली में चलते हैं अब। लास्ट ये मेरे पास लोडिनो है इस, हाँ ओके, एक और मेरा पेयर है जिसने लोडिनो की ब्रीडिंग कर दी है। वो कोने में जो बेड़ा है लास्ट पीछे वाली गली में, उस पेयर ने भी ब्रीडिंग कर दी है, उसने 2 अंडे दे दिए हैं। एक ये लोडिनो का पेयर है, इसने भी अभी तक ब्रीडिंग नहीं करी है। ये लवर्स का पेयर है, इसने ब्रीडिंग कर दी है। इसमें आपको इसका रिजल्ट दिखाऊँ। ये पी फेज है, इसका क्या हाल है। ओके, इसने अभी 1 अंडा दिया है और इंशाल्लाह अब और अंडे देंगे। यही हाल है ओवरऑल। मैं आपको इसका रिज़ल्ट बता दूं कि एक ये मादी है मेरे पास। इसका मैं बताऊं आपको, इस मादी की एक आँख है, एक आँख नहीं है। ये ख़राब आँख हो गई थी, 6 सेक में ख़राब हो गई थी। ये मेरे पास घर का पट्टा था और ये जोड़ा है पूरा। इस मादी की एक तरफ की आँख है, इसी तरफ की आँख है और इस तरफ की आँख नहीं है। इसने अभी 3 अंडे दे दिए हैं। तो ये ब्रीडिंग कुछ दोस्त अगर बोलें कि जिसके पास बच्चे ख़राब हो गए हैं, जिनकी आँख ख़राब हो, तो वो जोड़ा पेयर ब्रीडिंग करता है। अगर नर की आँख ख़राब हो वो भी करता है और मादी की ख़राब हो तो वो भी ब्रीडिंग करती है। आँख से ऐसा इशू नहीं होता, अगर आँख गाया हो जाए तो कोई इशू नहीं होता। बर्ड्स हमारे ब्रीडिंग कर देते हैं। उसके अलावा अब मैं जो बात कर रहा हूँ, अब डाइट के ऊपर थोड़ा सा आ जाऊँ। यह डाइट इस वक्त जो है मैं सिर्फ़ और सिर्फ लवबर्ड्स सबको जो है बाजरा, मोटी कंगनी और सनफ्लावर, सूरजमुखी के बीज, ये 3 चीज़ें खिला रहा हूँ। थोड़ा जैसे ही मौसम चेंज होगा तो उसके बाद हम लोग इसके ऊपर करेंगे। स्प्राउट लाजमी दे रहा हूँ और लूसन वो भी लाजमी दे रहा हूँ, पालक वो भी दे रहा हूँ। भुट्टा इस वक्त लवबर्ड्स के कुछ बच्चे बड़े हो गए हैं, कुछ बच्चे निकलने वाले हैं और कुछ जोड़े जो हैं वो अंडे दे रहे हैं। काफ़ी सारे जोड़े अंडे देने शुरू कर दिए हैं लवबर्ड्स की ब्रीडिंग में। अब बजरी के बच्चे तकरीबन बाहर आना शुरू हो गए। तकरीबन बजरी शेड हुआ में इस दफ़ा नुकसान हुआ है। लवबर्ड का भी मेरा नुकसान हुआ है। लवबर्ड का कम हुआ है, लेकिन बजरी के जो है मेरे पास ऐसे बच्चे मरे हैं जो 3-3 हफ्ते के थे और उनके साइज़ बहुत बड़े थे। और एक पेयर से मैं 7 पेयर बना रहा था, उसके तकरीबन सारे पेयर जो हैं वो ख़राब हो गए, क्योंकि वो सारे पेयर मैंने अलग रखे हुए थे और ऊपर से छत खुली हुई थी, वहाँ से पानी आ गया। तो उन पेयर का सबसे ज़्यादा नुकसान मेरा वो हुआ है। सेकंड टाइम इनका नुकसान हुआ, लास्ट बारिश में इनका नुकसान हुआ था, इस बारिश में नुकसान हुआ था। मेरा टारगेट था कि 1 साल के अंदर एक पेयर से मैं पूरी कॉलोनी बना लूँ। मैंने एक पेयर से 8 पेयर तो बना लिए, लेकिन उसके बाद जो है वो 2 दफ़ा मेरा नुकसान हुआ। तो 2 दफ़ा नुकसान में जो है वो मैं लेट हो गया हूँ। मेरा 1 साल का टारगेट वो पूरा नहीं हो पा रहा। अब मुझे देखना पड़ेगा, मज़ीद टाइम लगेगा। उसको नए सिरे से शुरू करूँगा या उसके अंदर जो है वो इंक्लूड करूँगा कुछ पेयर जो इसी के पेयर हैं, उससे ब्रीडिंग लेंगे या एक ही पेयर से करेंगे। बेशक टाइम थोड़ा ज़्यादा हो जाए, बेहतर ये होगा कि मैं एक ही पेयर से लेके चलूँ। वो ये पेयर है, इस पेयर से मैंने जो है वो 8 जोड़े बनाए। इसकी मादी मर गई थी 4 ब्रीडिंग के बाद। 5वें ब्रीडिंग जो है इसकी मैंने अभी ली है।
हाँ, तो 6 बच्चे आए इसके। इसकी जो पहली मादी थी उसके 9 से 11 बच्चे आ रहे थे। दो दफ़ा ब्रीडिंग में इसके जो हैं वो एक में 9 आए, एक में 11 और एक में 4 बच्चे आए थे। तो इस पेयर से मैंने पूरी कॉलोनी बनाई है। इस पेयर से 6 पेयर मेरे पास ब्रीडिंग कर रहे हैं। 6 पेयर ब्रीडिंग पेयर बन गए। मैं आपको दिखा भी दूँ ये रहे। और इसके सारे पेयर ख़राब हो गए मेरे। सब ने अंडे दिए वजह से ये पेयर है इसका, एक ये पेयर है, 2 पेयर ये हो गए। उसके बाद एक यहाँ पर मादी है, उसको मैंने अलग कर दिया और एक पेयर ये है। ये मादी इसकी अंडे दे दिए मादी, लेकिन ख़राब हो गए, फायदा कोई भी नहीं है, ख़राब हो गया। उसके अलावा एक पेयर ये है, ये रहा। एक पेयर से मैंने 8 पेयर बना लिए थे, एक पेयर ये है। ठीक है, आपको नज़र आ गया होगा। एक पेयर से मैंने 8 पेयर बना लिए थे। एक पेयर पे ब्रीडिंग पे नहीं है, बकाया 6 पेयर ब्रीडिंग पे, 7 पेयर ब्रीडिंग पे हैं। तो एक पेयर से जो है मैंने पूरी कॉलोनी बनानी थी। मैं कामयाब तो हो गया था। 6 पेयर मैंने ब्रीडिंग पेयर कर लिए हैं। अब उन 6 के एक साथ ब्रीडिंग निकलेगी तो इंशाल्लाह 6 से 7 महीने में जो है वो एक पेयर से पूरी कॉलोनी मेरी तैयार हो जाएगी। उस पेयर की मैं अपडेट नहीं कर रहा क्योंकि 2 दफ़ा मेरे जो है वो बच्चे ख़राब हो गए हैं। बर्ड्स के 22 बच्चे जो हैं वो ख़राब हुए हैं। और वो मैं आपको ये दिखाऊँ, चेहरे वो पेयर, और ऊपर से देख रहे हैं खुला हुआ है। तो बारिश की शिद्दत इतनी ज़्यादा तेज़ थी कि वो सारे कुलियों में पानी चले गया और ये रात के टाइम हुआ और मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ। सारे बच्चे मर गए। एक दफ़ा अंडे सारे ख़राब हो गए थे। 22 से 23 बच्चे जो हैं वो एक दफ़ा में नुकसान हुआ है। तो उस पेयर की मेरी सेटिंग आगे नहीं बन सकी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जो बनाएंगे उसके अंदर इस पेयर के बारे में और मज़ीद बताएंगे और इंशाल्लाह इसकी ब्रीडिंग अब आ चुकी होगी। मैं इसको कवर कर रहा हूँ इस जगह से क्योंकि अभी बारिशें और चलेंगी, तो उसको मैं बंद कर दूँगा उस जगह से और फिर ब्रीडिंग दोबारा स्टार्ट हो जाएगी। तो इंशाल्लाह अच्छा रिजल्ट आएगा। ओके बस, अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।